ओके, क्या आप इस एयर कंडीशनर के लिए एक राइट एमसीबी का सिलेक्शन कर सकते हैं? तो इस एसी की स्पेसिफिकेशन कुछ इस तरीके से है। ये 1.5 टन का एसी है, 3 स्टार का है, 230 वोल्ट पे ऑपरेट होता है और ये स्प्लिट एयर कंडीशनर है। ओके, तो आपको सिंपली ये बताना है कि इस एसी के लिए कितने एम्पेयर की एमसीबी लगेगी और किस कर्व की लगेगी। और मैं जानता हूँ जितने भी इलेक्ट्रिकल इंजीनियर हैं, इलेक्ट्रीशियन हैं या फिर इलेक्ट्रिकल स्टूडेंट हैं, वो इस क्वेश्चन का आंसर जरूर दे पाएंगे। और आपका जो भी आंसर है उसको प्लीज कमेंट बॉक्स में जरूर मेंशन करिए। ओके,